हेलो गाइस, मैं हूँ विकास और हमें मिस्टी श्रेयू। आज हम लोग क्या करने वाले हैं? रिएक्शन चैलेंज। जिसमें हम लोग को एक चिट उठाना है और उसमें जो भी आएगा, तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आया पुलिस, तो पुलिस को देख के हमारा क्या रिएक्शन आएगा वो करना है, वो तो दिखाना है। तुम ही निकालेगी और तुम नहीं, एक्टिंग नहीं करना है, रिएक्शन। उसको देख के क्या रिएक्शन, खुशी, हाँ, दुख, डर क्या है वो आपको रिएक्शन में देना है। ऐसा। हाँ तो जैसे कि ये चिट निकालेगी तो उसको हम करेंगे। हाँ, और आप चिट निकालिएगा और तो वो करेगी, मतलब एक दूसरे को वर्ड बताना है कि क्या वर्ड है। अच्छा, तो पहले कौन करेगा? तुम ही पहले करो। क्योंकि तुम्हारे पास लेगा अरे छुट्टी। छुट्टी। 3, 2, 1। अरे भैया बोले हो गया। चलो अब कौन हो गया। निकालेगा? पुलिस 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 आया। हाय आउट हो गई। क्यों? वो रिएक्शन था उसका। हाँ? वो रिएक्शन था उसका। हमको फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, और अगर कोई पुलिस पुलिस लोग देख रहा होगा ऑडिशन से। बात कर चलो निकालो वर्ड। वो निकलेगी। आप निकाले ना, अभी वो निकालेगी ना। चलो। क्या है? क्या है? शादी। शादी। शादी, वाह, शादी का लड्डू। मन में फूटा। हाँ, और श्रेयू क्या करेगा? श्रेयू शादी। एग्जाम एग्जाम। ऐसा ऐसा लगता है एग्जाम आता है तो। मेरे लिए तो वही है। चलो बोलो। हमको एकदम क्या है? हाँ? सास। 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 कौन वाला सास? सासू माँ वाला सास? हाँ, सासू माँ वाला सास। सासू माँ वाला हाँ। आपको नहीं आया। सास? इसको कैसे करें? आपकी सासू माँ है नहीं है ना? कैसे बताइए? चलो नेक्स्ट वर्ड निकालिए। बारिश। बारिश। चलो ऐसा करेगी, बारिश आएगा तो। हैप्पी। हम तो वही करते हैं। क्या है? ये क्या है? क्या है? ये क्या है? हमको क्या पता क्या है? क्या है? हमको क्या पता? क्रश। क्रश। ये वाला क्रश। हाँ? कौन सा वाला? कैसे? यहाँ पे हो गया ना? चलिए आप अचानक से निकालिए, देख लेंगे तो यही है। आप निकालिए। क्या है? लॉटरी। लॉटरी। कितना का लगा? कितना का लगा? हाँ, लॉटरी लग गया। बस 1 लाख में इतना खुशी। 10 मिलियन। वाह, चलो। अब आया है आइसक्रीम। आइसक्रीम। आइसक्रीम देख के क्या रिएक्शन आता है आपका? 3, 2, 1। गया हो गया। रिएक्शन दिया ना? बस यही रिएक्शन था। हाँ, उतना उतना खास नहीं है मेरे लिए। अरे इसे उठाओ। पैसे पैसे ही पैसे होंगे बाबू भैया। ऐसे कर रही है पैसा में। क्या है? लो तेरा पेन। जल्दी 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 जल्दी। पिज्जा। हैं? पिज्जा। उसका पेन दे दो। पिज्जा पिज्जा। पिज्जा खा के कैसा लगता है? क्या कचरा खाने वाला है? हमको इसका उल्टा रिएक्शन देते। अच्छा। प्रमोशन। इसका मतलब? वाह, तुम्हारा प्रमोशन हो गया। तुम पुलिस से डायरेक्ट एसपी बन गए। क्या सबके डीएसपी लिए बन बैठी गए? है। क्या बन गए? हाँ, तो रिएक्शन कुछ नहीं दी। बताओ। प्रमोशन हो गया तुम्हारा। Same reaction. तुम्हारा पद ऊंचा हो गया। वही वाला ना? बताओ। ये कूदने नहीं लगेंगे हम। तुम 1 क्लास से सीधे 5 क्लास पहुंच गए। नाचने लगेगी वो। बिना
एग्जाम दिए? एक मिनट, हम पहले ही 5वीं क्लास तुम में हैं। अभी तुम भूत। भूत। अरे ऐसे रिएक्शन दीजिएगा भूत को। हाँ, भूत को ही डरा रहा है। हमें भूत को डराएंगे। ब्रेकअप ऐसा ऐसा दिया है जी। कभी हुआ नहीं है। थोड़ा कोई फर्क नहीं पड़ता है। चाय बना रहे? चलो निकालो, वर्ड निकालो। हो गया। वो भी हम निकालेंगे। नहीं हम तुम निकाली थी? नहीं, तुम निकालो। आप ही निकाले। हाँ भैया को फिर से भूत मिला, इंग्लिश में भूत। फिर से भूत। इंग्लिश में? हैं? जय बजरंगबली। बोलना नहीं था लेकिन बोलने से ही खत्म कर पाएंगे। चलो अभी मेरा होना है। फेल हो गई। फेल हो गई। क्या पढ़ेगी नहीं तो फेल नहीं होगी? तुम फेल होगा तो रहेगी रहेगी। तुम फेल होगा तो कैसे दिखाएगा? हैं? फेल होगा तो कैसे दिखाएगा? फर्क नहीं पड़ता है। बोल रहे अगला साल एग्जाम दे देंगे। चलो हाँ। चलता है। टीचर। टीचर टीचर को देख के क्या ऐसा रिएक्शन दीजिएगा? टीचर को देखेंगे तो गुड मॉर्निंग मैम। बोलना थोड़ी है ना, बोलना नहीं ना है। तभी से बोल रहा है। ऐसा reaction है। छी, इतना घटिया रिएक्शन। कैसा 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 देंगे? हो गया मैम, पीरियड ओवर, जाइए। चलिए अब किसको निकालना है? मेरा जल्दी में बैठ कौन कहते हैं? डायनासोर। डायनासोर। सच में आ गया ना डायनासोर। क्या ऐसे- करेगा ऐसा डायनासोर reaction हमको? करेंगे, ऐसे रिएक्शन करेंगे ऐसे ऐसे। क्या करेगा वो डायनासोर को? हमें चलो। ऐसे बड़ा सा कुछ उठा के ऐसे फेंक देंगे उसके ऊपर। चलो तुम्हारा भड़क जाएगा, भड़क जाएगा। क्या है? वाईफाई बैंड। हैं? वो क्या? व्हाट इज वाईफाई बैंड? वो क्या? छोड़िए, नहीं आ रहा है तो रिएक्शन दे दीजिए बस। उन्हें तो क्या होता है बताइए ना तो। कैसे रिएक्शन दीजिएगा? चलिए नेक्स्ट वर्ड। पहली बार देखेगा तो। हाँ, खत्म? कितना वर्ड बचा हुआ है? मेरा लास्ट है। ये लास्ट है। मम्मी मम्मी को देखेगी तो क्या रिएक्शन आएगा? इतना घटिया रिएक्शन? हैं? देख लीजिए देख लीजिए। वाह रोज वाह मम्मी को देखते हैं हम। वाह रे बेटी। रोज देखते हैं मम्मी को। तो हाँ, हो गया, खत्म। खत्म हो गया। तो लास्ट वाला रिएक्शन लिखने लायक था। घटिया घटिया। मम्मी पैम। हाँ? मम्मी पम। पम हो गया, आपका पम। क्या रिएक्शन आएगा? मम्मी को देखेगी तो ओ रोना धोना चालू कर देगा। बाबू बाबू तुम अचानक से मम्मी को देख लिया स्कूल में है, अचानक से मम्मी को देख लिया मम्मी आ जाएगी स्कूल में तुमको लेने के लिए, तुमको लेने के लिए तो तुम कैसे करेगा? कैसे करेगा? क्या reaction है? कैसे करेगा? कैसे करेगा? कैसे करेगा? खुश हो जाएगा। खुश हो जाएगा ना? हाँ? कुछ नहीं है ना? होगा, लगेगा मम्मी तुम आपको स्कूल छोड़ के क्यों गई? है ना? ऐसे ही रोता है ना स्कूल जाता है तो। यही था आज का गेम ना। तो आज का गेम यहीं पे खत्म करते हैं। खत्म हो गया, मजा आ रहा था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट करके बताइए कि हम लोग किस चीज़ पे वीडियो बनाएं, और आप लोग को हम लोग का वीडियो कैसा लग रहा है, पसंद आ रहा है नहीं आ रहा है वो भी बताएं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। लेकिन ब्रेकअप वाला भी मेरे में आ गया, शादी वाला भी था का? हाँ, शादी वाला। शादी वाला सास का भी आ गया, हाँ क्या, सास का भी आ गया, रस का भी आ गया। सब आप ही का हो गया। अब एक हाँ लिखना है। हाँ क्या लिखना है? ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। रुको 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 रुको, हाँ रुको, ठीक है बाबू, क्या बोल रहे हैं? वीडियो बनाना है। बाबू क्या बोल रहे हैं? भाई बोलो जल्दी बोलो। ड्राइंग चैलेंज हो
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। बाय बाय गाइस। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाबू को बाय करने का मन नहीं है, उसको अभी और वीडियो बनाना है। पर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।